ट्रैक्टर पर किए गए कुछ ऐसे जुगाड़ जिन्हें देखकर आपका भी हंस हंस कर पेट फट जाएगा। नंबर 1, देखिए ट्रैक्टर की बार बार उठने की प्रॉब्लम से छुटकारा पाने के लिए इन भाई साहब ने सीधा 10 फुट लंबा बम्फर बनवा दिया। नंबर 2, सबसे लंबा बम्फर तो आपने देख ही लिया, अब सबसे लंबा साइलेंसर भी देख लो। इसे चलाने से पहले तो सारे गांव की केबल काटनी पड़ेगी। और लास्ट आते हैं ये भाई साहब की 4x4 ट्रैक्टर लेने की इच्छा थी मगर कम पैसे थे, तो क्या हुआ, शौक पूरे ना करें, अब 2x2 ट्रैक्टर को ही 4x4 बना दिया। लो मजे।